बंदा चीज एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है वीडियो देखने सुने और व्यवर्स को असल उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे डॉक्यूमेंट्स मुकम्मल होने के बाद यानी के काज मुकम्मल होने के बाद हमने अपना सर्वे करवाने के लिए बेनजी इनकम स्पोर्ट प्रोग्राम के दफ्तर जाना है अगर आपको ये नहीं पता की सर्वे करवाने के लिए किन किन डॉक्यूमेंट्स की जरूरत है, तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक ऊपर आई बटन क्लिक करें जिससे आप वीडियो वन फोन हो जाएगी आप वीडियो वन को देखें जिसमें सारे डॉक्यूमेंट्स बताया गया है पहले हम अब सर्वे स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपने उस ऑफिसर के पास चले जाना है जो सर्वे कर रहा है ऑफिसर को हमने अपने स्... डॉक्यूमेंट्स यानी यानी कि कि हम हमने सारे कागज अपने अफिसे को दे देने हैं सबसे पहले हमारा आईडी कार्ड अपने टाइम में दर्ज करेगा टाइम में दर्ज करने के बाद वो हमारा बायोमेट्रिक करेगा यानी कि वो अपने पर हमारा फिंगरप्रिंट प्रिंट या अंगूठा लगाएगा जिससे वो हमारा सर्वे परफॉर्म करेगा जब हमारा सर्वे वाला लिंक ओपन हो जाएगा तो सबसे पहले वो हमारा एड्रेस ऐड करेगा यानी कि ऑफिसर हमारा एड्रेस करेगा एड्रेस ऐड आड्रे करने के दो तीन तरीके हैं जिसमें सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट ऐड होगा फिर ऑफिसर हमारी तस्वीर ऐड करेगा हमारे घर का नंबर हमारी गली का नंबर हमारे मोहल्ले या कॉलोनी का नंबर नाम हमारी तस्वीर हमारा डिस्ट्रिक्ट का तो आपके आई डी कार्ड वही एड्रेस अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक बेल आइकन पर जरूर क्लिक करेगा ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके शायद जहां आपकी रहायश है आपने ऑफिसर को ये कहना है कि हमारा सेम आई कार्ड वाला एड्रेस है खुद ही आई कार्ड से देख कर वो सेम एड्रेस लेगा या अगर आपका एड्रेस बिजली के बिल वाला है जिधर आपकी रहायश है आपने ऑफिसर को कह देना है कि हमारा एड्रेस बिजली के बिल वाला है ऑफिसर तो खुद ही वो एड्रेस लिख लेगा जो बिल पर मौजूद है अगर तो आप किसी सिटी में रहते हैं यानी कि शहर में रहते हैं तो आपका घर नंबर होगा गली नंबर होगा मोहल्ले या कॉलोनी का नेम होगा आपने सेम वैसे ही फिसर को बता देना है घर का नंबर गली का नंबर कॉलोनी का नेम या मोहल्ले का नेम अगर आप किसी गांव में रहते हैं तो आपने गांव का एड्रेस लिखवा देना है अगर गांव में गली का नंबर है तो वो बता दें अगर गली का नंबर नहीं है तो आपने घर के मौजूद जो मशहूर जगह है उसका बता देना है यानी कि सियासी डेरा सरकारी स्कूल, स्कूल प्राइवेट के के जो आपके घर पास कोई मशहूर जगह या चीज़ है, आपने उसका नेम करवा देना है। जब ऑफिसर आपका एड्रेस मुकम्मल दर्ज कर लेगा तो वो आपसे मोबाइल नंबर मांगेगा याद रहे कि आपने वही मोबाइल नंबर देना है जिस पर मैसेज आ सके अगर आपको ये नहीं पता कि किस नेटवर्क पर मैसेज नहीं आता तो आपने वीडियो वन देख लेनी है इसका लिंक डिस्क्रिप्शन और ऊपर आई बटन दोनों में दिया हुआ है जब आपने अपना मोबाइल नंबर दे देना है और तो किस ने आपका मोबाइल नंबर दर्ज कर लेना है और तो साथ आपको सिम के नेटवर्क का नेम भी पूछना है कि ये जैस की है यूफोन की है जोंग की जो भी आपकी सिम का नेटवर्क है आपने उस नेटवर्क का बता देना है ये फलांग कंपनी की है अगर जैस की है तो जैस का बता देना है अगर जो की है तो जोंग का अगर यूफोन की है तो यूफोन